आपको अगर बार बार खांसी परेशान कर रही है, बहुत इलाज करा लिया असर नहीं हो रहा, तो एक बार इस लकड़ी को भी चूस कर देख लो, जो आपके खांसी को बहुत जल्दी ठीक कर देगी। अगर आपका गला भी बैठ गया है तो उसे भी ठीक कर देगी। इसका नाम है दालचीनी, जो कि हर किचन में पाई जाती है। इसका आपको एक छोटा टुकड़ा लेना है और इसमें मुंह में चबाकर इसको रख लेना है साइड में, और इसे धीरे धीरे चूसना है। तो आप कुछ ही दिनों में पाएंगे कि आपकी खांसी ठीक हो रही है और आपको आराम मिल रहा है। और जो गले में खराश है ये उसको भी दूर करता है। ये बहुत ही अच्छा है और इससे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप एक बार दालचीनी का सेवन करके देखिए, इससे आपकी खांसी में बहुत